कटरा टिकरी मार्ग जो लैंडस्लाइड की वजह से आज सुबह बंद हो गया था, अब वो खोल दिया गया है। पीडब्ल्यूडी विभाग उधमपुर डिवीजन उन्होंने तुरंत एक्शन लेते हुए बैकहो मशीन्स वहां पर भेजी और मार्ग को तकरीबन 2 घंटे की मुशक्कत के बाद क्लियर कर दिया गया है। आप तस्वीरों में साफ देख सकते हैं कि अब गाड़ियों की आवाजाही शुरू हो गई है।